इनका कमर में और गर्दन में दर्द रहता था। और कितने दिन से रहता था आपको कमर में गर्दन में दर्द? तकरीबन 2-3 महीने से। 2-3 महीने से रहता था। और अभी हमारे यहाँ चल रहा है इनका ट्रीटमेंट। आज मेरे पास आए हुए हैं। आज मतलब कायरोप्रैक्टिक सेशन हम लोग 5वां 6ठी बार दे रहे हैं इनको। ठीक है, तो अभी तो हुआ नहीं है, हम लोग करेंगे तो फिर उसके बाद पूछेंगे कैसा रिजल्ट है आपका। ठीक है, कैसा रहता था दर्द आपका? क्या बोलते थे लोग कि आपको सर्जरी भी कराना पड़ेगा? क्या बोलते थे डॉक्टर? गोरखपुर तो गए तो डॉक्टर सीधे बोला कि ऑपरेशन कराना पड़ेगा। ऑपरेशन कमर में 6 महीना लगातार दवाई कराना पड़ेगा आपको। अच्छा, हाँ। मैंने उस जगह से आगे आपका पता चला तो आपके वहाँ फोन किए, आपके वहाँ आए। तो तकरीबन हमको 100 में जो है 75% का हमको लाभ मिला है। 100 में 75%। मतलब देखिए इनका देखेंगे नेक में पहले ज्यादा बल्जेस था और टेंडर वगैरह ज्यादा था, लेकिन अभी काफी कम है। फिर छोड़ेंगे। जब इधर करते हैं तो कोई दर्द नहीं होता, जब इस साइड करते हैं फिर दर्द करता है। फिर छोड़ेंगे सरेटेला। सरेटेला छोड़ेंगे। मुंह खोलिए, लंबी सांस लीजिए। इनका जो कमर में काफी दर्द रहता था, ऊंचा है इधर की तरफ, ये ताकतवर है, इधर की तरफ थोड़ा सा कमजोर है, और इसको हम लोग थोड़ा सा इसको करेक्ट कर रहे हैं। फिर छोड़िए, बस सही है। सीधा हो जाइए। सर्वाइकल एंड लंबर डिकम्प्रेशन दे रहा हूँ। जो कमर में और गर्दन में नस दब रही है उसको खोलने का प्रोसेस है ये। बस पूरा कमर तक खिंचा है ये। कमर तक गया है खिंचाव। ठीक, देखेंगे तो ये पैर का अंगूठा भी छोटा बड़ा है। ऐसे देखेंगे तो पैर का अंगूठा छोटा बड़ा आ रहा है, और ऐसे भी करेंगे, ढीला छोड़ेंगे तो भी ये छोटा बड़ा आ रहा है। देखिए इसमें करने पे ज्यादा पता चल रहा है, ये भी करने पे। एंकल का जो डिस्फंक्शन है उसको ठीक करते हैं, तो देखते हैं कि इनका अंगूठा बराबर आता है या नहीं। हमने एंकल का डिस्फंक्शन ठीक किया, एंकल का डिस्फंक्शन जो था उसको ठीक किया, तो देखेंगे तो इनका पैर का दोनों अंगूठा बिल्कुल बराबर आया, बिल्कुल पैर का दोनों अंगूठा बिल्कुल बराबर आया। ठीक है, सांस लंबी लीजिए, छोड़िए। परफेक्ट। अब थोड़ा सा इधर की तरफ लेटिए, पेट का देख लूं मैं, नाभि को चेक कर लो। नजदीक आ जाओ। नाभि भी थोड़ा ऊपर की तरफ है। हम नाभि को चेक करेंगे। ढीला छोड़िए, पेट ढीला छोड़िए, सांस ढीला छोड़िए। अभी इस यहाँ पे धड़कन हमारी आ रही है। ठीक है, 1-2 बार खाली पेट आइए, इसको ठीक करेंगे। ठीक है, खड़ा हो जाइए, थोड़ा सा चल के देखिए। अभी जो दर्द हो रहा था गर्दन में, अभी कम हो गया है। ऐसे ही करने पर पता चल रहा है। ठीक है, हाँ 1-2 बार और आ जाइएगा, चला जाएगा। ठीक है, बीच में तो कम हो गया था, पूरा कम हो गया, बीच में कम हो गया था, किससे सोने वोने में फिर से हुआ है, थोड़ा सा हुआ है, हल्का बड़ा हुआ। ठीक है, अभी करने के बाद कैसा है अब दर्द? अभी तो फील बहुत अच्छा हो रहा है। अभी फील अच्छा हो रहा है, बढ़िया, मतलब दर्द नहीं लग रहा अभी, थोड़ा भी दर्द नहीं लग रहा है। अच्छा, झुकने पे पहले काफी दर्द होता था आपको? अब तो होता है।
हाँ अभी भी कभी कभी मात्र काम नहीं, करते हैं। अभी जैसे जब आए थे मेरे पास तो आपको झुकने में बड़ा दिक्कत होती थी। झुकने में और सोने में भी बहुत दिक्कत है। दिन भर चलते थे कोई मुश्किल नहीं था। हाँ। जब सोते थे तो सो नहीं पाते थे। सो नहीं पाते थे, ये जैसे पंख से और इसे कमर से दोनों कंधा कमर ज्यादा दर्द करता था, ज्यादा गर्दन ज्यादा दर्द जब करता था। गर्दन हो लेकिन गया। अभी झुक के थोड़ा सा एक बार देखिए आप वहाँ पे। अभी तो झुक के पूरा इससे कम करते हैं, हल्का हल्का पता बच चलता है। अच्छा, झुक के करते हैं बेहतर रहता है। हम्म, ठीक है, अब दर्द पूरी तरह से ठीक है ना? नहीं, पूरी तरह से ठीक हाँ, है। अब अभी दर्द तो पूरी तरह पूरी तरह से ठीक ही है। दर्द पूरा ठीक है। चलिए, और थोड़ा सा जो जो एक्सरसाइज बताया जाता है उसको करिए, ठीक है? पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे आप। ओके।